हाय फ्रेंड्स, विनीता ऑक्यूपेशन में आज आपका फिर से स्वागत है। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ ये कफ़ के बारे में, जो कि जिनको कफ़ की मात्रा ज़्यादा बनती हो, कफ़ निकलने में परेशानी होती होगी, वो सीने में जैसे लग रहा है कि जाम सा हो गया है, कफ़ नहीं निकल रहा है, तो उसके बारे में आज बताने जा रही हूँ। ऐसे भी कोरोना टाइम चल रहा है, तो उसी टॉपिक पर हमने श्वास रोग के बारे में भी अभी वीडियो डाली हूँ, तो उसके बारे में भी आप देखिएगा। तो इसके बारे में मैं बताने जा रही हूँ कि कफ बनते रहना, अगर कफ हमेशा बनते रहता है, निकलता नहीं है, खांसी होती है, तो उसके लिए हमें क्या करना है। जामुन का पेड़ तो हर जगह पाया जाता है, तो जामुन की छाल है उसको ऊपर से निकाल लीजिए। जामुन की छाल का काढ़ा बना के पीजिए। उससे क्या है, जामुन की छाल निकाल करके पौधे से उसको 1 गिलास पानी में चूल्हे पे डालेंगे या गैस पे डालेंगे, और उसको क्या है कि 1 कप होने तक उसका वेट करेंगे। और जब वो 1 कप बन जाता है तो जामुन की छाल का जो काढ़ा है वो बना के पिएंगे, तो हमारा क्या है, धीरे धीरे वो कफ़ की मात्रा जो है वो अपने आप निकल जाएगा या कम हो जाएगी। ये है कि जब तक आपकी कफ़ की प्रॉब्लम समाप्त नहीं होती है तब तक नहीं है, 1 कप नहीं पी सकते, आधी कप का ज़रूर सेवन कीजिए, जिससे क्या है कि आपको वो बहुत आराम मिलेगा। और इसमें कफ़ के कारण कभी कभी ऐसा होता है कि भारी आवाज़ भी हो जाती है, तो इसके लिए भी एक उसी जामुन का ही औषधि है। जो जामुन की बीज आती है, वो बीज में क्या करना है, बीज का पाउडर अगर मिल जाता है तो अच्छी बात है। तो उसको जामुन की गुठली को सुखा करके उसको पीस करके और छान करके उसमें शहद इतना डालें कि वो गोली जैसा बन जाए। हल्की सी शहद डालनी है, जैसे अगर आपके पास 100 ग्राम है तो हो सकता है कि 1 चम्मच में भी आपकी गोली बन जाएगी। तो इस गोली को रोज़ाना एक इस्तेमाल करने से आपको क्या है कि धीरे धीरे वो गला जो है आपका क्लियर हो जाएगा और आवाज़ें भी साफ़ आने लगेगी। और एक ये भी है, काली मिर्च का भी हमने बताई है। काली मिर्च का भी खाने से क्या होता है, उसमें गला साफ़ हो जाता है। गर्म पानी में ये सेंधा नमक, जो वाइट नमक भी नहीं, काला नमक भी नहीं, एक सेंधा नमक रॉक साल्ट आता है, उस साल्ट को डाल करके उसमें अगर गलगला करते हैं या हल्दी डाल के करते हैं तो उससे भी बहुत गला साफ़ हो जाता है। तो ये सब जो डेली रूटीन है, आजकल बच्चे अकेले भी रहते हैं तो उन लोग फॉलो करें, ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो छोटी छोटी चीज़ आजमा करके आप देखिए और अपने आप को स्वस्थ बना करके रखिए। आज के लिए बस इतना ही बता रही हूँ, इसको ज़रूर आजमा करके देखिए, मेरा वीडियो ज़रूर फॉलो कीजिए, तो आपको बहुत से बेनिफिट मिलेंगे। और इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट, मैं वैसा टॉपिक बताती हूँ इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। मैग्नेट थेरेपी हो या आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट जो भी है, इसमें आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, तो इसका फ़ायदा ज़रूर उठाइए, उसको आजमा करके ज़रूर देखिए। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही मैं आपके लिए छोटे छोटे वीडियोज़ को लेके आती रहूँगी, आप फॉलो कीजिए और फ़ायदा उठाइए। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।